क्या आप भी उन लोगों में से हैं जिनके खर्राटों की वजह से घर के लोगों की नींद बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है, या आपका बच्चा बहुत ज़्यादा खर्राटे लेता है जिसकी वजह से नींद बहुत ज़्यादा ख़राब होती है? और स्पेशली उन लोगों में जिनको बहुत डीप स्लीप में ऐसे सिम्टम्स आते हैं, तो आप होम्योपैथी की बहुत ही अच्छी दवा ओपीएम 200 का यूज़ कर सकते हैं। ये स्पेशली आपके थ्रोट मसल्स पर काम करती है, जो डीप स्लीप की वजह से आपके एयर पैसेज को ढक लेता है, जिसकी वजह से हमें खर्राटे आने की परेशानी होती है। ये दवा आपके खर्राटों को कम करने में काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगी। आप इसकी 4 बूंद सोने से करीब 1 घंटा पहले लेना शुरू करें। अगर बच्चे ले रहे हैं तो 2 बूंद सोने से करीब 1 घंटे पहले दें। ये दवा आपको होम्योपैथिक शॉप पर ईज़िली मिल जाएगी।